चलिए बाहर का सीन है, पूरा गाड़ी है और से देखिएगा, सब आदमी का गाड़ी है। धूप है ज़्यादा इसलिए हम ज़्यादा दिखा नहीं पाएंगे। पूरा गाड़ी बन रहा है, पूरा आर्मी का गाड़ी है। दिखाते हैं आपको, रहने वहने के लिए देख लीजिए कैसा है, आप लोग को दिखाते रहते हैं। चलिए थोड़ा अंदर जाके देखते हैं क्या है इसमें, देख लीजिए सब आदमी का गाड़ी है।